सर, आज माननीय मंत्री जी अपनी पहली विजिट पे यहाँ पे आए, जब से उन्होंने पदभार संभाला, कितनी प्रोत्साहन है सीईएल में, कितना आशीर्वाद उन्होंने दिया, क्या दिया? और आज आपने एक ऑनलाइन ऑफिस का भी आपने एक आप सभी लोगों की आप मनोदशा देखिए, सबकी सबके चेहरों पे जो खुशी झलक रही है मंत्री जी के यहाँ आने से, उसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हम लोग कितने खुश हैं आज। और ये डेफिनेटली इनका ये विज़िट हम सबों को और प्रेरित करेगा कि हम सीएल के कामों को और अच्छी तरीके से करें। और जिस ई ऑफिस का इन्होंने इनॉग्रेशन किया है, उसका सबसे महत्वपूर्ण चीज़ तो ये है कि ये जुलाई का महीना ये डिजिटल इंडिया की 6th एनिवर्सरी मना रहा है, और 1st जुलाई को ही हम लोगों ने अपने इन हाउस लोगों से इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की, और 1st जुलाई से ट्रायल वर्जन चालू हो गया था। आज मंत्री जी के आने के बाद ये आज लाइव हो रहा है हमारे यहाँ पे। तो मंत्री जी ऐसे भी हमेशा से साइंस एंड टेक्नोलॉजी के प्रति इनकी काफ़ी रुचि रही है, और हर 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 उस कार्य को वो काफ़ी प्रमोट करते हैं जो इस दिशा में कार्यरत हो। सो हमको लगता है कि ये विज़िट हम सब के लिए और सारे कर्मचारी प्रतिनिधि सब ने काफ़ी मिलजुल के इसको कार्यक्रम को एक सफल बनाने का प्रयास किया था, जो हमें लगता है कि आप लोग मानेंगे कि ये कार्यक्रम काफ़ी सफल हुआ है। सर, ये सवाल मैं आपसे भी करूंगा, मंत्री जी से भी हमने किया, क्या ये रिसर्च सेंटर है सीईएल, शुड बी अप्रिशिएटेड और वर्ल्ड वाइड और कंट्री वाइड एज ए रिसर्च सेंटर और एज ए प्रोडक्शन कंपनी? बिकॉज आपके पास बहुत सारे प्रोडक्ट के राइट्स हैं और आप बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं रेलवे में, डिफेंस में, लेकिन यह है कि इसकी टर्नओवर को कैसे हम और अप्रिशिएट करें, दैट विल बी अ न्यू चैलेंज फॉर यू एंड द होल टीम दैट इज बिहाइंड यू। यू आर 100% राइट on that, but we are not only a research unit, it is also a production house, it is also an industry, it is a commercial organization for all that we care. But research is definitely a part which plays a great role in commercialization of project of any product, because technology that we get from various labs is not maybe at that stage, that level, that we can straight away commercialize it. So there is always a research angle involved before we produce anything on a massive scale. And similarly in technologies, in areas where we are familiar, say railways or say defense, our so much of working for so long in that area gives us an innate advantage in trying to find what are the systems which can be worked upon and so that they give a better result. So it is an research unit, no doubt on that, but it is primarily it is an industry which should work on commercial consideration, and we are trying to do that with the help of our all colleagues, brothers and sisters. They are really doing a fantastic job. One small question, Minister Saab also talked about that jab solar power or solar charger नहीं था तब आप लोग काम कर रहे थे, विच इज वॉट ही वॉज इंडिकेटिंग दैट वॉट द लिगेसी दैट यू हैव ऑफ 70s एंड 80s, दैट नाउ यू आर ऑल्सो ब्रिंगिंग दैट फॉरवर्ड रिलेशन टू द एंड यूजर मासेस, दैट इज वॉट इज सीएल इज ऑल्सो नोन एज. सी, we have an advantage in terms of technology, in terms of quality that we produce and that is evident in all the in all the products that we sell and market. But at the same time, there is a factor of cost that is involved, which is giving us slightly incompetitiveness, and that factor is also manpower cost. It is also somewhat technology which is not coped up with what the industrial standards are. But then we are a government company, there is no doubt. We have to take care of our employees. We cannot cut our manpower, man strength just like that. So that is a cost that we have to bear. But in all government units, we also have to factor in the social responsibilities that we cater to. It cannot only be profit oriented, though as a PSU, we need to focus more on our bottom lines. But at the same time, we have to take care of our employees, we have to take care of our processes, we cannot have any shortcuts, etc. We have to be fair to the taxpayers' money. So that is an asset we have, but that is also a liability when it is a matter of profitability. So that is how it is. With camera person Rajesh Tripathi, Pranav Prakhar reporting for Vision Television World. Thank you.
From the powder, we process all this material, and all these are the different stages, completely in-house. So this is the product, the final product, which goes into the phased array antenna. And in fields, there are actually 5,000 of such elements are arranged like this. This goes to the Air Force and the Army. Yes, sir. This is used for actually missile guidance. Why is it called Rajendra? Rajendra radars. Why Rajendra? After Rajendra, Dr. Rajendra. But these names are given by the different ones. Why I wanted to understand. Because I thought some scientists. But, but then the relevance is that he is the first Supreme Commander of the Indian. Yes, that is the yes. First Rashtrapati. Yes. Then this is another division, sir. This is the PZP. This is a ceramic which is basically used as sensors. So we have a capacity, sir. CL has a capacity of doing this high frequency ceramics inside. We have a complete infrastructure which is not available in many companies in the country. So that gives us the strengths in the niche area of developing these products. Then these are the products. This is a dome, sir. Missile ke upar lagta for protection, and this is a martial resistance also. The protection of, from what? Sir, actually from the environment. Itself. Environment, mechanical frictions, and this microwave transmission. It goes onto the nose of the missile. So it has to face a temperature of 900 to 1000 degrees centigrade when it is fired. So for protecting the internal. It protects it from the temperature. Yes, sir. From the temperature, humidity. Yes, sir, from the extremes of temperature. These are bulletproof jackets. This is a bulletproof jacket, sir. अर्बनाइजेशन के लिए भी है सर. यहाँ पर हमारा एक और चीज़ है, ये कस्टमाइज डिज़ाइन है सर, लीड्स की शेप में सर. ये बैटरी ऑपरेटेड है सर. अगेन कैमरा. हाउ डज दिस ऑपरेट? ये आगे करता है सर? यस सर, यहाँ पे वाईफाई सिग्नल इनेबल्ड है सर. तो यहाँ पे जो कैमरा वगैरह रहता है और लाइटिंग वगैरह रहता है, वो सर हम वाईफाई सिग्नल के अपने सिस्टम पर वहाँ पे रूम बना देते हैं कंट्रोल रूम. आपका भी शो सर, वहाँ पर सारा हम भी देखते हैं. ये है कस्टमाइज डिज़ाइन. कस्टमाइज डिज़ाइन हमने कैमरे को अपनी basically for a energy generation standalone system. अगर कहीं पर grid available नहीं है तो battery से हम इसको use कर सकते हैं. हाँ जी सर. सर अगेन दिस इज़ अ फाउंटेन सर. ये फाउंटेन बार बार तुम्हारा माइक आगे के लेके चल रहे हो. ये जो पंप है सर, ये इधर से ही एनर्जी आ रही है, उधर से ही एनर्जी. सर ये रूरल एप्लीकेशन के लिए सर, ये हमारे ट्रैकेबल हैं, हम इसको सन को ट्रैक कर सकते हैं. कितनी पावर है इसकी? सर इनका इसका 500 वॉट का है सर. दिस इज 1 किलो वॉट एंड दैट वन इज द मूवेबल सर. बुलेट कार्ड के शेप में दिया है. दैट इज अ 2 किलो वॉट. ऑल दोस थ्री आइटम्स आर सर्विंग एंड जनरेटिंग पावर फॉर सबमर्सिबल वाटर पंप सर. दिस इज मूवेबल सर. मूवेबल मींस मतलब सर व्हील्स पे है सर. यू कैन शिफ्ट दिस shift it to another location. Yes, the remote location mein jaise ye field hai, ye field hai, but isko hum track kar sakte hain. Isme kitna power hai? Isme 2 kilowatt hai. Theek hai, 2 kilowatt se kitna chalta hai सर? आपका आराम से एक सबमर्सिबल वगैरह चल जाता है, और बाकी जो आपका स्मॉल चारा काटने की मशीन हो गई, वो सब चल जाता है. तो ये हम मूव कर सकते हैं घर के एप्लीकेशन के लिए भी. अगर खेतों में अगर कोई लेके जाना चाहे, वहाँ पे अपना सबमर्सिबल और वेल चलाना चाहे, चला सकते हैं. All those applications are being run direct from the solar panel. These are your small. These are sir defense का है सर. मैं उधर आपको ये defense system के लिए है सर. ये हम उसको foldable solar panels हैं for these applications जो अपने defense के लिए. ये तो छोटी applications के लिए होगा ना? Sorry sir. छोटी एप्लीकेशन के लिए, जैसे इनको जैसे इंस्ट्रूमेंट चला रहे हैं. हाँ सर, टेली कम्युनिकेशन पर्पज के लिए चाहिए होता है सर. टेलीफोन की बैटरी टाइप? बैटरी टाइप है सर. तो इसके अंदर सोलर पैनल तो है, प्लस चार्ज का जोड़ के साथ सर टेलीकॉम ऑपरेटर को चला सकते हैं. सर
सो दिस वन इज फोल्डेबल सिस्टम, अपने डैमर करके अपना जो है सोल्जर लेके जा सकते हैं. सेकंड वन, दीस आर द अदर ऑपरेशन. बट दिस विल आल्सो रिक्वायर टू बी चार्ज फ्रॉम सोल्जर. यस सर. सो बैग से निकालना पड़ेगा ना, बैग से निकाल के वो अपना सोल्जर टैंक में जा सकता है एंड देन दे कैन डायरेक्टली. यस सर. दिस इज आल्सो अ रेफ्रिजरेटर कॉन्सेप्ट. This is quite useful in the peripheral areas. Absolutely right, sir. And this is a again 12 watt refrigerator, sir. ये हम अभी जो हमारे को वैक्सीनेशन के लिए रिमोट लोकेशन में चाहिए, we can directly use. ये DC से चल रहा है और इसमें कोई AC सप्लाई नहीं है, directly from solar. DC कंप्रेसर है और या हमारे को जो टेम्परेचर चाहिए वो 0 to 8 डिग्री करता है, जो कि वैक्सीन के लिए अवेलेबल है सर. वही 300 watt का पैनल है सर. ये बाईफेशियल है, इसके आगे भी और पीछे भी दोनों तरफ से, और ये फ्लेक्सिबल है सर, जो रेल कोचेज में थोड़ा लग सकता है. रेल कोचेज में फिर कितना केटर करेगा, एक कोच को कर देगा पूरे को? एक कोच को किया सर, उसका मैं प्रेजेंटेशन में बताऊंगा. उसमें थोड़े रेलवे के इश्यूज है सर, बैटरी ऑपरेशन का स्ट्रेंथ उनका कम हो जाता है एंड दे आर नॉट एबल टू कोप अप विद दैट. सर ये अर्बन का सर इसके ये विशेषता ऊपर सर रूप ये वाला और कोई सोलर पार्क है यहाँ विसिनिटी में इतना बड़ा? नहीं, विसिनिटी में इतना बड़ा नहीं. NCR में? नहीं सर, नहीं सर. ये पूरा हम लोग बहुत दिखाता है सर. एक्चुअली क्या है, सोलर सेल में हम लोग पानी जूता निकालने लगे सर, चाहिए नहीं कारण सर, काफ़ी इसकी कॉस्ट कम हो गई है उनकी, हम लोगों का कॉस्ट कम नहीं हो पाया सर. तो हम लोग का डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ेगी तब होगा. तो इसमें है कि हम लोग अभी टर्न ओवर करें, डिमांड धीरे धीरे बढ़ तो रही है. और उसके साथ हम लोगों का जब तक ये 2003 ही सर, ये सारे सिस्टम जो है सिग्नलिंग के लिए बना रहे हैं, डिजिटल एक्सल काउंटर. इसमें हम काउंटर जो ट्रेन के व्हील्स होते हैं उसको दो पॉइंट पे या मल्टीपल पॉइंट्स पे हम डिटेक्ट करते हैं और ये पता करते हैं कि सेक्शन के अंदर कोई व्हील बीच में रह तो नहीं गया. अगर कंप्लीट अराइवल ट्रेन व्हील का हो जाता है तो हम बोलते हैं कि वो सेक्शन क्लियर है. तो ये सर हमने 2011 में सिस्टम बनाया था और ये अपने आप में पहला सिस्टम है जो हमने अप्रूवल. और रेल के ऊपर सर हमारे सेंसर्स लगे होते हैं सर, वो मैं आपको सेंसर दिखाऊंगा सर. तो जब उस पर व्हील जाता है तो सेंसर से जो इन्फॉर्मेशन है वो इलेक्ट्रॉनिक्स में आती है और वो फिर आउटपुट दे देता है स्टेशन मास्टर को. ये पैनल सर स्टेशन मास्टर के पास वो इनपुट हो जाता है सिग्नलिंग के. इसमें सर एक जो अभी जो लेटेस्ट किया हुआ है सर, ये वाला है टेक्नोलॉजी मेट्रो का वाला, ये वाला सर. मतलब ये जो है सर, पीछे रेल ट्रैक पीछे हमेशा सुनिए सर, रेल फ्रैक्चर का एक काफी ज्यादा दिक्कत आती है सर. तो वो पता नहीं चल पाता कि रेल फ्रैक्चर किया है. तो रेलवे में सिस्टम है सर कि आदमी एक्चुअल में पूरा मोटर ट्रॉली करके वॉक करके चलता है सर. तो वी डेवलप्ड द सिस्टम कि ब्रेकेज जैसे ही होगा सर तो हम लोगों को ये सिग्नल आ जाएगा एट बोथ द स्टेशन. जैसे हम लोग ये बता सकते हैं कि ये 150 meter के इस सेक्शन में ब्रेकेज है, बट दैट 150 meter में एग्जैक्टली कहाँ है दैट हैज टू बी सीन. अदरवाइज सर अगर हम लोग 100 meter पे लगा देंगे तो कॉस्टली बहुत ज्यादा हो जाएगा. तो ये भी सर ये सिस्टम अभी हम लोगों ने DMRC सर जो है उससे हम लोग आईओ में है सर, उससे हम लोगों ने ट्रांसफर मंच वो एक साइन किया है सर. यस मैजेंटा लाइन, मैजेंटा लाइन हम DMRC में एक महीना पहले ये सरिता विहार और शहीदबाग मेट्रो स्टेशन पे सर वहाँ लगाया है सर. एक महीना हो गया चल रहा है विदाउट एनी, मतलब अभी कुछ पता नहीं मेट्रो में कितना एरिया. अभी अभी हमने सर एक सिस्टम लगाया है अराउंड 500 meter.
So this has been the first time in India where the conventional roof has been replaced by solar module itself. So solar module itself is acting as a roof and also as a power generator. So this has been done at Saibabad railway station as a first prototype, and it is planned to be implemented across the country. रेलवे स्टेशन पे रूफ टॉप पे दिया सर ये जो हमारा जो प्लेटफॉर्म होता है ना सर कन्वेंशनल उसके ऊपर क्या होता है एस्बेस्टो शीट होती है व्हाट अबाउट द अदर रेलवे स्टेशन दे आर रनिंग ऑन सोलर पावर सर व्हाट इज हैपनिंग दे आर हैविंग एस्बेस्टो शीट्स और अ मेटल शीट्स ऑन ओवर ऑन अबव इट इट द मॉड्यूल इज माउंटेड हियर द शीट इज ग्लोइंग कंप्लीटली सर हियर द रूफ इटसेल्फ इज सोलर रूफ इटसेल्फ इज सोलर सर सो दैट्स व्हाट इज इंपॉर्टेंट Yes, sir. Petra so wala that chale. Became the first solar power railway station of the country. Yes. But I agree with plant roof ke upar सर प्रधानमंत्री जी के इस डिजिटल इनिशिएटिव के आधार पे हम लोगों ने यहाँ पर एक डिजिटल वर्क प्लेस सॉल्यूशन जो ई ऑफिस के नाम से जाना जाता है सर यहाँ लिया दिस हैज एनहांस्ड आवर ट्रांसपेरेंसी और आल्सो इज लाइकली टू इंक्रीज अकाउंटेबिलिटी एंड डेटा सिक्योरिटी एंड इंटीग्रिटी ऑफ डेटा एटसेट्रा सर इट हैज ऑलरेडी ट्रांसफॉर्म द सीएस वर्क कल्चर एंड एथिक्स इस बार सर डिजिटल इंडिया की एनिवर्सरी 6th एनिवर्सरी थी सर 5 जुलाई को उसी दिन से हमने ई ऑफिस का अपना ट्रायल वर्जन चालू कर दिया था सर और आज आपके कमरों से सर इसका ऑफिशियल डे गो टू लाइव
अपडेट है सर आज हमारे, दिस विल रिजल्ट इनटू लॉट ऑफ पेपरलेस ट्रांजैक्शंस एंड इको फ्रेंडली इनिशिएटिव, अस वी विल नीड लेस ऑफ पेपर नाउ सर. Now I request Mantri ji to please inaugurate it with a click of the mouse, sir. Sir, thank you so much, sir. Now we have some slides on e-office things, sir. I think all of us are aware of this, and under your initiative and guidance, we will initiate this e-office working in CEL also, sir. And I'm also very happy to inform you, sir, that this e-office implementation has been done totally in-house without using any manpower from NIC, sir. Mr. Satyam and Mr. Vikas, who are here, sir, they are the ones who actually rolled it out within in-house capabilities, sir. Congratulations on you, sir. This is the exact replica of the physical file, sir. Next. Now, sir, I'll just introduce what CEL is all about, sir. Central Electronics Limited is a Government of India PSU, sir. It was established in 1974 with the objective of commercializing technologies which are developed by various labs of Government of India, basically CSIR labs and also DRDO labs, etc., sir.